वेलकम टू अवर बल्किंग सीरीज। आज हमारा डे 46 और आज हम ट्रेन करने वाले हैं बैक। सारी चीज़ें कैलकुलेटेड एंड सिस्टमैटिक होने की वजह से लाइफ इज़ गोइंग वेल, बट अभी भी बहुत सारी हैबिट्स हैं जो ठीक करनी है एंड आई एम ट्राइंग बिकॉज आई नो आई एम नॉट परफेक्ट। एंड मुझे लगता है कि अपनी लाइफ में बड़े बड़े चेंजेस करने के लिए पहले छोटे छोटे चेंजेस करना ज़रूरी है, सो आई एम डूइंग। खैर, बैक डे की स्टार्टिंग के लिए सिंगल आर्म लेट पुल डाउन के 2 मेन सेट टिल फेलियर, देन वाइड ग्रिप रोइंग के 3 हार्ड सेट। लेट पुश डाउन लगाने के बाद वे शिफ्टेड ऑन रियर डेल्ट्स एंड लोअर बैक। सिंगल आर्म रियर डेल्ट्स फ्लाई एंड हाइपर एक्सटेंशन लगाने के बाद इट विल बी ओवर। आई लव टू ट्रेन बैक। लेट मी नो इन कमेंट व्हाट यू गाइस लव टू ट्रेन। सो सी यू टुमारो एंड ट्रेन टू ट्रेन हार्ड।